Hey guys, welcome back to my channel. My name is Pavneet Singh and you're watching Pavneetsinghvlogs. तो guys, जब से मैंने फ़ोन और DSLR कंपैरिजन वीडियो बनाई है तो तब से मुझे लोग बोल रहे हैं कि ब्रो कैमरा माइक और जो आपने एक्सटर्नल माइक लगाया उन दोनों का भी कंपैरिजन करके बताओ प्लीज़ एक बारी। तो ये वीडियो है, अब मैं कर रहा हूँ शूट माइक के साथ, अभी दिखा दो बिना माइक। Hey guys, welcome back to my channel. My name is Pavneet Singh and you're watching Pavneetsinghvlogs. तो गाइज ये वाला जो मैंने पोर्शन शूट किया है ये विदाउट माइक किया है। आप वॉइस का डिफरेंस देख लो कितना ज़्यादा है। एंड अभी मैं आपको आउटडोर और इनडोर की भी साउंड सुनाता हूँ विदाउट माइक। सो गाइज अभी ये जो मैं वीडियो छत पे शूट कर रहा हूँ कि आपको पता चल जाए कि जो नॉइज है वो कितना इसमें कैच हो रहा है। पीछे नॉइज है, व्हीकल्स आ जा रहे हैं, तो आप अंदाज़ा लगा लो कितनी ज़्यादा इसमें वॉइस कैच होती है कि नहीं। अब ये जो रिकॉर्ड हो रहा है ये कैमरे के माइक से है। अभी आप देख लो कितना नॉइज है कितना नहीं। अभी मैं कितना हूँ इससे मैं 2 फीट दूर हूँ, अंदाज़ा लगा लो। अभी ये है एक्सटर्नल माइक के साथ, अभी कम से कम मैं 4-5 फुट दूर खड़ा हूँ कैमरे से। एंड अभी देख लो आप मेरी कैसी वॉइस आ रही है इसमें, और क्या बैकग्राउंड नॉइज आ रहा है कि नहीं, और मेरी वॉइस आराम से पहुँच पा रही है कि नहीं। जैसे मैं पहले बोल रहा था वैसे ही बोल रहा हूँ, सेम डिस्टेंस पर ही मैं खड़ा हूँ। कैमरे के माइक से अभी आवाज़ आ रही है, सेम पिच पे मैं बोल रहा हूँ। 5-6 फीट दूर ही खड़ा हूँ मैं कैमरे से। एंड बताना आपको इसकी वॉइस कैसी लग रही है कैमरे की इनबिल्ट माइक की। सो गाइस पीछे मैंने सॉन्ग्स चलाए हुए हैं, ये कैमरा के इनबिल्ट माइक से आवाज़ आ रही है। आप बताना आपको कितना नॉइस कैच हो रहा है एंड मेरी आवाज़ पहुंच पा रही है कि नहीं। मैं सेम पिच पे ही बोल रहा हूँ। अब मैं दिखाता हूँ माइक के साथ। एंड सेम आवाज़ अब जो आ रही है वो एक्सटर्नल माइक से आ रही है, गाने पीछे चल रहे हैं। एंड इसमें बताओ कितना नॉइस कैच हो रहा है, कितने गाने की आवाज़ आ रही है या मेरी आवाज़ क्लियर आ रही है। एंड बाकी जो है वो मैं पोस्ट प्रोडक्शन में आपको बताता हूँ कि डी नॉइस से कितना नॉइस कम हो सकता है दोनों में, कैमरा के इंटरनल माइक से और एक्सटर्नल माइक से, बोया BY-MM1 से। तो ये इसका रिव्यू था। आप बताना आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आप ऐसी और वीडियो चाहते हो कंपैरिजन तो कमेंट बिलो कि किस टॉपिक पे आप चाहते हो, तो मैं उस पर जरूर वीडियो बनाऊंगा। एंड दैट्स इट, थैंक यू।